एपिसोड नंबर 295 295। हे नाथ, मैं दशमुख रावण का भाई विभीषण हूं। मेरा जन्म राक्षस कुल में हुआ है। मेरी काया तामसी है। स्वभाव से ही मैं पापी हूं। कानों से आपका सुयश सुनकर आपकी शरण आया हूं। मेरी रक्षा कीजिए। विभीषण ये वचन कहकर श्रीराम के चरणों में दंडवत आ गिरे। हर्षित होकर श्रीराम उन्हें गले से लगा लेते हैं। कहते हैं, हे लंकेश, परिवार सहित अपना कुशल क्षेम सुनाइए। दिन रात दुष्टों के बीच आपका निवास है। आप अपना धर्म भला किस प्रकार निभाते हैं? मैं जानता हूं कि आप नीति कुशल हैं। अनीति से आपका कोई संबंध नहीं। विभीषण निवेदन करते हैं, हे प्रभु, नरक में रहना श्रेयस्कर है, किंतु विधाता किसी को दुष्टों की संगति न दे। लोभ, मोह, मद और अभिमान तभी तक हृदय में बसते हैं जब तक श्री रघुनाथ का वहां निवास नहीं होता। ये मेरा परम सौभाग्य है कि मैंने उन चरणों में शरण प्राप्त कर ली जिनकी पूजा स्वयं ब्रह्मा तथा शिव करते हैं। श्री राम ने विभीषण को अपनी भक्त वत्सलता से आश्वस्त कर दिया। प्रभु के वचन सुनकर विभीषण का जीवन धन्य हो गया। अस कहि करत दंडवत देखा, तुरत उठे प्रभु हर्ष विसेखा। दीन वचन सुनी प्रभु मनवावा, भुज विशाल गहि हृदय लगावा। अनुज सहित मिली ढिग बैठारी, बोले वचन भगत भयहारी। कहूं लंकेश सहित परिवारा, कुशल कुठार बास तुम्हारा। खल मंडली बसऊ दिनु राती, सखा धर्म निभाए केही भांति। मैं जानू तुम्हारी सब रीति, अतिनय निपुण न भाव अनीति। बरु भल बास नरक कर दाता, दुष्ट संग जनि दे विधाता। अब पद देखी कुशल रखुराया, जो तुम्ह की जानी जन दाया। तब लगी कुशल न जीव कहूं, सपने हूँ मन विश्राम। जब
बलगी भजतन राम कहूं सो कधाम तजिका। बसत फल नाना लोभ मोह मच्छर मदमाना जब लगी पूरन बसत रघुनाथा धरी चाप सायक कटिभाता ममता तरुण तमी अंधियारी राग द्वेष उलूक सुखकारी तब लगी बसती जीव मन माही जब लगी प्रभु प्रताप रबिनाही अब मैं कुशल मिटे भय भारे देख राम पद कमल तुम्हारे तुम कृपाल जा पर अनुकूला ताहिन व्याप त्रिविध भवसूला मैं निश्चर अति अधम सुभाऊ शुभ आचरणु स्वरूप मुनि ध्यान नावा तेहि प्रभु हर शिरदय मोहि लावा अहो भाग्य मम अमित अति राम कृपा सुख पुंज देखे उनयन बिरंच शिव सेव्य जुगल पद कंज सुनहु सखा निज कहूं सुभाऊ जान भुसुंदि शंभु गिरि जाऊ जानर होइ चरा चर द्रोही आवै सभय शरणत कि मोहि तजि मद मोह कपट छल नाना करूं सद्य तेहि साधु समाना जननी जनक बंधु सुत दारा तनु धनु भवन सुहृद परिवार सब कै ममता ताग बटोरी मम पद बनहि बांध बरी डोरी समदर्शी इच्छा कछु नाही हर्ष शोक भय नहीं मन माही अस सज्जन मम पुर बस कैसे लोभी हृदय बसई धनु जैसे तुम सारी के संत प्रिय मोरे धरउ देह नहीं आननी हो रे सगुन उपासक परहित निरत नीति दृढ़ने तेन
नर प्राण समान मम जिनके द्विज पद प्रेम।